देखिए ये जो प्रोजेक्ट है ये हमारा नंबर 29 में अप्रूव हुआ था, तो आपको पता ही है यहाँ के लोगों को कितनी प्रॉब्लम्स हुई थी। जो ये अभी जो है डैमेज हो गया था 2014 में फर्स्ट टाइम, और उसके बाद फिर और भी एक दो फ्लड्स में इसको और ज़्यादा डैमेज हुआ, और इस पिछले साल ये कम्प्लीटली डाउन हो गया था, जिसकी वजह से यहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई थी। तो उसके बाद गवर्नमेंट ने सीरियसली इसको लिया और नंबर 29 में अप्रूव किया। तो हमारी जो है 1 महीने से हमने जो है काम स्टार्ट कर दिया इसका कम्प्लीटली। तो कुछ थोड़ी प्रिलिमिनरी हमारी जो अपनी इंजीनियरिंग एक्टिविटीज़ थी उनमें थोड़ा टाइम लगता है, तो उसको हमने बहुत फास्ट ट्रैक पे किया, और अभी हमने 2 हफ्ते पहले इसका जो है एक्सकवेशन स्टार्ट किया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं कि काम जो है बड़ा शदमत से जारी है, और हमारा जो पायर 1 का काम जो है उसका राफ्ट का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। तो हमारा टारगेट है कि इस हफ्ते में हम जो पायर 1 है उसको ऑलमोस्ट ग्राउंड लेवल पे ले आएंगे, और उसके साथ में हम फिर पायर 2 में काम लगाएंगे। इंजीनियरिंग जॉब्स जो हैं वो तो जनरली जो हमारे हायर प्रोजेक्ट्स होते हैं, इनमें अगर हम डबल शिफ्ट में काम नहीं करेंगे तो कंट्रैक्टर को बहुत हैवी लॉस होता है, क्योंकि इसकी मैन मशीनरी सारी का सारा जो है वो साइड पे होता है, और ये आप जानते हैं बड़ी कॉस्टली हैवी मशीन्स होती हैं जिनको हम बिठा नहीं सकते हैं। तो इस वजह से फिर इंजीनियर्स को हम इसमें कोऑपरेट करना पड़ता है, उनको डे नाइट ड्यूटी देनी पड़ती है। तो इसमें हमने इसीलिए डबल शिफ्ट में जो है काम लगाया है, और हमारे इंजीनियर्स जो हैं वो आप देखते रहे दिन रात काम कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो सबको डायरेक्शन दी गई है कि दैट दे विल कोऑपरेट, और सारे के सारे लोग जो है कोऑपरेट कर रहे हैं। 12.5 करोड़ का प्रोजेक्ट है और ईपीसी मोड पे है। तो हमारी जो एजेंसी इसमें आई है जो हाउस कंस्ट्रक्शन है, वो वैसे भी सारे कश्मीर में रिप्यूटेड कंस्ट्रक्शन कंपनी है, जो ऐसे प्रोजेक्ट्स में बहुत इन्होंने नाम कमाया है, स्पेशली ब्रिजेस में। तो हमें उम्मीद है उनसे भी कि वो भी यहाँ पर और ज़्यादा क्वालिटी इंप्रूव करेंगे, और हमें कोई मौका नहीं देंगे कि जहाँ हम उन पर उंगली उठा सकें।